इस पर डालिएगा। चलिए डाले डालो डालो। हमने इसमें देखो सोडियम हाइड्रोक्साइड डाला और ये एल्युमिनियम फॉइल डाला, ठीक है। अब हम इसको शेक करते हैं। ये देखो, है ना, अभिक्रिया हो रही है। और बनने वाली गैस कौन सी है? इसमें हाइड्रोजन गैस देखो बढ़ती चली जा रही है। दो फूल है ना अपने मन से, फूल है ना बलून। और एक बच्चा कोई आया इसको छू के देखो, छू के देखना कैसा हो गया। जल्दी आओ, चलो जाओ। एक बच्चा छू के देखो, आओ इसको छू कर बताओ कैसा हो गया है। बताओ सबको, सबको बताओ। गर्म हो गया है ना। तो ये अभिक्रिया हाँ दो बढ़ ही रहा है ना। हमने कम मात्रा ली है ताकि एकदम से बहुत तेज रिएक्शन ना हो। ये देखो, तो कौन सी गैस इसमें भर रही है? हाइड्रोजन। ठीक है, एक माचिस सर या लाइटर होगा। ये देखो हाइड्रोजन गैस दिख रही है ना, फ्यूम्स निकल रहे हैं। लाइए सर माचिस, एक माचिस जला के इसमें डालिएगा, थोड़ा दूर से डालिए। हाइड्रोजन जला के जला लीजिए, हाँ इस पर डालिएगा। चलिए डाले डालो डालो। ठीक है। हाइड्रोजन पॉप पॉप आवाज के साथ जलती है, ठीक है। तो जली कि नहीं पॉप की आवाज के साथ, पॉप की ध्वनि के साथ में हाइड्रोजन गैस जलती है, ऐसा कहा जाता है। तो तुमने देख भी लिया है ना। और हाइड्रोजन बहुत हल्की हो